देखिए गाइस, ये हमारे मुन्ना भैया हैं, यहाँ पे 3 टैंक लगा हुआ है अभी। अभी देखिए, ये देखिए हमारे बलिराम भैया टेप मार रहे हैं। तो ये देखिए बलराम भैया हैं, मज़ा ले रहे हैं। ठीक है, कोई बात नहीं, मज़े लेते रहना चाहिए। और ये देखिए 3 टैंक का कनेक्शन हमारे मुन्ना भैया की हैं। मुन्ना भैया काफ़ी हंसमुख इंसान है, दिल फेंक इंसान। देखिए पाइपलाइन लगा हुआ है, देख रहे हैं जनाब। वी आर अ प्लम्बर, ओके, अंडरस्टैंड, नो डाउट, वी आर अ प्लम्बर ब्रो।